अगर आप या कोई भी सूखी खांसी यानी ड्राई कफ से परेशान है, इसका मतलब खांसते समय बलगम बाहर नहीं आता है, तो एक्यूप्रेशर में इसका एक बहुत ही अच्छा इलाज है। ये जहाँ पे मैंने इंडेक्स फिंगर पे ब्लू डॉट लगाया है, आपको डॉट नहीं लगाना, LU10 नाम का ये पॉइंट है। इस पे प्रोब की सहायता से या किसी भी कुंद चीज़ से 1 मिनट तक का प्रेशर दीजिए और ब्यूल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट इस पे चिपका दीजिए। ये पॉइंट आपको अपने दोनों हाथों में मिलेगा, इसलिए पॉइंट को दोनों हाथों में लगाइए। आप देखेंगे कि बहुत जल्दी ही आपको राहत आना शुरू हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।